अरे बच्चों, ये देखो, आज तो जंगल से मोगली आया। और देखो देखो बच्चों, मोगली तो हमारे चारों मिनी ट्रैक्टर को उठाकर जंगल ले गया। बच्चों, ड्राइवर को तो खेतों से मिट्टी लाने जाना था, पर बच्चों अब बिना ट्रैक्टर गाड़ी के ड्राइवर मिट्टी लेने कैसे जाए। चलो बच्चों, हम ट्रक गाड़ी को लेकर जंगल चलते हैं और बच्चों मोगली से चारों मिनी ट्रैक्टर को वापस लेके आते हैं। अरे अरे ड्राइवर, अब जल्दी जल्दी से ट्रक गाड़ी को स्टार्ट करो, हमें तो जंगल चलना है। ये देखो बच्चों, हम तो जंगल पहुंच गए। और देखो देखो बच्चों, जंगल पहुंचते ही हमें तो इतने सुंदर सुंदर यहाँ पर पंछी दिखाई दे रहे हैं। देखो देखो बच्चों, ये पंछी तो बहुत ही सुंदर है। चलो चलो बच्चों, अब हम मिनी ट्रैक्टर को ढूंढते हैं। अरे रुको रुको ड्राइवर, रुको। अरे बच्चों, ये देखो, मोगली ने तो हमारे मिनी ट्रैक्टर को यहाँ पर छुपा रखा है। अरे अरे ये देखो बच्चों, मोगली ने तो हमारे मिनी ट्रैक्टर के टायर भी निकाल दिए। चलो चलो बच्चों, हम मिनी ट्रैक्टर और टायरों को उठाकर जल्दी जल्दी से अपनी टोकरी में डाल लेते हैं। चलो बच्चों, अब हम आगे चलकर मिनी ट्रैक्टर को ढूंढते हैं। चलो बच्चों, अब हम आगे चलते हैं। चलो ड्राइवर, अब आगे चलो। अरे अरे ड्राइवर, ध्यान से ट्रक गाड़ी को आगे लेकर आओ। यहाँ पर मोगली के साथ साथ शेर खान, बगीरा और बहुत सारे जंगली जानवर हैं। अरे रुको रुको ड्राइवर, रुको। अरे बच्चों, ये देखो, यहाँ तो हमारा जॉन डीयर ट्रैक्टर है। देखो देखो बच्चों, मोगली ने तो हमारे जॉन डीयर ट्रैक्टर की क्या हालत कर दी। देखो बच्चों, इसके तो सारे व्हील निकाल दिए। और बच्चों ये देखो, जॉन डीयर ट्रैक्टर की छतरी को भी तोड़ दिया। बच्चों मोगली ने ये तो बहुत ही गलत किया। चलो बच्चों, हम जॉन डीयर ट्रैक्टर को उठाकर अपनी टोकरी में रख लेते हैं और बच्चों जॉन डीयर ट्रैक्टर के व्हील को ढूंढते हैं। चलो चलो बच्चों, हम इस पेड़ पर देखते हैं। अरे अरे ये देखो बच्चों, यहाँ पर तो हमारा फोर्ड ट्रैक्टर पेड़ पर लटका हुआ है। चलो बच्चों, हम फोर्ड ट्रैक्टर को इस पेड़ से नीचे उतार लेते हैं। अरे अरे ये देखो बच्चों, मोगली ने तो हमारे फोर्ड ट्रैक्टर के भी व्हील निकाल दिए। चलो बच्चों, हम फोर्ड ट्रैक्टर को अपनी टोकरी में रख लेते हैं। चलो चलो बच्चों, अब हम आगे चलते हैं। चलो चलो ड्राइवर, अब आगे चलो। बच्चों जंगल में तो घोर अंधेरा होने वाला है। चलो चलो बच्चों, जल्दी जल्दी से हमें आगे चलना होगा, क्योंकि बच्चों यहाँ पर बहुत सारे खतरनाक जंगली जानवर रहते हैं। अरे रुको रुको ड्राइवर, रुको। अरे अरे ये देखो बच्चों, यहाँ पर तो हमारा HMT ट्रैक्टर और बहुत सारे टायर पड़े हैं। अरे बच्चों देखो देखो, मोगली ने तो हमारे सारे ट्रैक्टर गाड़ियों को ही तोड़ दिया। चलो बच्चों, हम इन सभी ट्रैक्टर गाड़ियों को और टायरों को उठाकर अपनी टोकरी में डाल लेते हैं। चलो चलो बच्चों, अब हम इन टायरों की गाड़ी को यहाँ पेड़ पर ढूंढते हैं। क्या पता बच्चों, मोगली ने हमारे सारे ट्रैक्टर गाड़ियों को पेड़ पर छिपा रखा होगा। अरे अरे ये देखो बच्चों, ये तो हमारा सोनालिका ट्रैक्टर है। देखो देखो बच्चों, मोगली ने सोनालिका ट्रैक्टर को पेड़ पर उल्टा लटका रखा है। चलो चलो बच्चों, हम सोनालिका ट्रैक्टर को इस पेड़ से नीचे उतारकर अपनी टोकरी में डालते हैं। चलो बच्चों, अब हम आगे देखते हैं। अरे अरे ये देखो
बच्चों यहाँ पर तो हमारा स्वराज ट्रैक्टर छिपा हुआ है। देखो बच्चों, मोगली ने हमारे स्वराज ट्रैक्टर को इस पेड़ पर कैसे छिपा रखा है। चलो बच्चों, हम स्वराज ट्रैक्टर को इस पेड़ से उतारकर अपनी टोकरी में डाल लेते हैं। चलो चलो बच्चों, अब हम आगे चलते हैं। चलो चलो ड्राइवर, अब आगे चलते हैं। अरे रुको ड्राइवर, रुको। अरे अरे, ये देखो बच्चों, हम यहाँ तो हमारा फार्म ट्रैक्टर टूटा हुआ पड़ा है। देखो देखो बच्चों, मोगली ने तो हमारे फार्म ट्रैक्टर को ही तोड़ दिया। चलो बच्चों, हम फार्म ट्रैक्टर को उठाकर अपनी टोकरी में रख लेते हैं। चलो चलो बच्चों, अब हम इस व्हील को उठाकर अपनी टोकरी में डालते हैं। बच्चों, ये व्हील तो जॉन डीरे ट्रैक्टर का है। चलो चलो बच्चों, अब हम आगे इस पेड़ पर देखते हैं। अरे अरे देखो बच्चों, मोगली तो हमारे सारे मिनी ट्रैक्टर को जंगल उठा लाया। अरे अरे, ये देखो बच्चों, ये तो हमारे स्वराज ट्रैक्टर और फोर्ड ट्रैक्टर के टायर है। देखो देखो बच्चों, मोगली ने दोनों ट्रैक्टर गाड़ियों के टायर को यहाँ पर छिपा रखा है। चलो बच्चों, हम दोनों टायरों को नीचे उतारकर अपनी टोकरी में डाल लेते हैं। तो बच्चों, हमने तो सभी गाड़ियों को ढूंढ लिया। चलो चलो बच्चों, अब हम इन सभी गाड़ियों को लेकर ट्रॉलियों के पास चलते हैं। ये देखो बच्चों, हम तो सभी ट्रैक्टर गाड़ियों को ट्रॉलियों के पास लेकर आ गए। चलो चलो बच्चों, अब हम इन सभी ट्रैक्टर गाड़ी में टायरों को फिट कर देते हैं। चलो बच्चों, हम सबसे पहले HMT ट्रैक्टर, जॉन डीरे ट्रैक्टर, फोर्ड ट्रैक्टर और स्वराज ट्रैक्टर के व्हील फिट करते हैं। चलो बच्चों। वन, टू, थ्री। ये देखो बच्चों, हमने तो चारों मिनी ट्रैक्टर के टायर फिट कर दिए। चलो चलो बच्चों, अब हम सोनालिका ट्रैक्टर, HMT ट्रैक्टर और फार्म ट्रैक्टर के व्हील को अटैच कर देते हैं। ये देखो बच्चों, हमने तो तीनों ट्रैक्टर गाड़ियों के व्हील को फिट कर दिया। चलो चलो बच्चों, अब हम चारों ट्रैक्टर गाड़ी की ट्रॉली को अटैच कर देते हैं। बच्चों, ड्राइवर तो खेतों से ट्रॉलियों में मिट्टी लाने वाले हैं। चलो चलो बच्चों, हम ट्रॉलियों को ट्रैक्टर गाड़ी में अटैच कर देते हैं। देखो देखो बच्चों, हमने तो चारों ट्रैक्टर गाड़ी की ट्रॉलियों को अटैच कर दिया। अरे अरे मिनी ट्रैक्टर, अब तुम खेतों से मिट्टी लाने जाओ। बाय बच्चों, बाय।